हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक डिकोड के अंदर। जैसे ही बारिश का मौसम आता है तो बारिश के टाइम के बाद, बारिश बंद होने के बाद जो हमारी गाड़ियाँ हैं, गाड़ियों के पावर विंडोज़ में से ये ऐसी आवाज़ साउंड आने लगता है जो हमारी ये बीच का हिस्सा होता है ड्राइनेस, जिसमें ग्लास रन होती है। इसके अंदर जो हमारा शीशा चलता है, इसमें पानी और मिट्टी जमने की वजह से ये ऐसी आवाज़ें आती हैं। तो इसमें आपको करना क्या है, आप बाज़ार से WD-40 या लुब्रिकेशन स्प्रे आता है, जैसे कि ये इसका छोटा साइज़ भी आता है, आप इसको बाय करके रख सकते हैं अपने पास। या तो ये वाला स्प्रे होता है या ये लुब्रिकेशन स्प्रे होता है, वर्थ का भी आता है और भी काफ़ी सारे ब्रांड्स आपको मिल जाएंगे, आप बाय करके रख सकते हैं अपने पास। और इसमें सबसे पहले आपको करना क्या है, जो भी हमारी ये ग्लास रन्स होती है, ये जो बीच का हिस्सा होता है जिसके ऊपर हमारा शीशा चलता है, आपको ये लुब्रिकेट करना है। ये यहाँ पे आपको स्प्रे करना है। जैसे आप स्प्रे करेंगे, हाँ, आपको अंदर की साइड से या बाहर की साइड से ऐसे स्प्रे कर सकते हैं। स्प्रे जैसे ही आप करेंगे तो उसके बाद इसको ऑपरेट करना है 3-4 बारी। इसको ऑपरेट करेंगे 3-4 बारी। अगर ये आपका आवाज़ बंद नहीं हो रही तो उसके बाद आपको क्या करना है, इसकी जो ट्रिम खोलेंगे, ये आप देख रहे हैं ये बैंड हो रखी है, ये यहाँ से ओके है और ये अंदर की तरफ जा रही है। तो ये जो है इसी ये ग्लास रन ये आवाज़ करती है, तो इसको आपको प्रॉपर खोल के दोबारा से फिक्स करना है। यहाँ तो आप स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इसको सही कर सकते हैं। मैं इसको सही कर रहा हूँ स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से। जैसे ही अगर आप इसको सही कर देंगे तो आपकी जो है ये साउंड जो आता है अप एंड डाउन करने में, ये बंद हो जाएगा। ये बिल्कुल स्मूथली ऑपरेट हो रहा है। सिर्फ एक इतनी सी चीज़ की वजह से आपको बहुत, जब भी पावर विंडो ऑपरेट करते हैं तो बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है। तो आप ये अपने गाड़ी के अंदर इसको चेक कर सकते हैं। अगर आपकी ये स्ट्रिप जो है ग्लास रन अगर बेंड हो रखी है, आप उसको स्क्रू ड्राइवर या किसी चीज़ की मदद से उसको सही कर सकते हैं, तो आपकी आवाज़ बंद हो जाएगी। धन्यवाद दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक एंड शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।